नमस्कार दोस्तों, मैं वर्षा अय्यर। जैसे पहले वीडियो में मैंने बताया था कि सर्दी जुकाम ना हो इसलिए हमें क्या करना चाहिए। अब इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, अगर आपको सर्दी जुकाम हो गया तो आपको क्या करना चाहिए। सर्दी जुकाम का पहला स्टेप क्या होता है? पहला स्टेप आपका गला खराब हो जाता है, आपके नाक में इचिंग होना शुरू हो जाती है। तो ये शुरुआत है। इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, आपको ये छोटा सा नुस्खा बता रही हूँ। अजवाइन, गुड़ और हल्दी, ये तीनों चीजों को आप मुंह में रखिए और पूरी तरह से उसको चबा लीजिए। पूरा पानी पानी हो जाएगा, इतना चबाइए और उसके बाद धीरे धीरे उसको निगल लीजिए। धीरे धीरे निगलने से क्या होगा, गले में खराश आपकी बंद हो जाएगी। अच्छा, आपने ये मेडिसिन तो खा ली, जो आपके घर की मेडिसिन है। अब इसके बाद क्या करें, आप 1 गिलास गुनगुना पानी लीजिए और उसको सिप सिप करके पीजिए। सिप सिप करके पानी पीने से क्या होगा, सिकाई हो जाएगी गले की और आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो आगे सर्दी या खांसी नहीं बढ़ेगी, आपकी जो जुकाम है वो यहीं पे स्टॉप हो जाएगी। अगर आपको लगता है कि एक बार करने से नहीं हो रहा है तो आप इसको हर 4 घंटे में कर सकते हैं। इसके बाद दूसरी स्टेप ये है कि आपको स्टीम लेनी है दोस्तों, क्योंकि नाक में जो इचिंग हो रही है वो अभी भी हो रही है। गले की इचिंग तो निकल गई लेकिन नाक में अभी भी है। तो अभी क्या करना है, स्टीम लेना है। आपको एक पतीले में पानी गर्म करना है। उस पतीले में, उस पानी में आपको हल्दी और थोड़ा सा नमक डालना है। अगर काला नमक हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप अपना सादा नमक जो भी है वो आप डाल सकते हैं। स्टीम लेने का तरीका ये है दोस्तों, आपको टॉवल या कोई भी कपड़ा लेना है और उसके ऊपर आपको ऐसे झुकना है। उसके बाद क्या करना है कि अपने मुंह से फूंक मारनी है जो पानी है उसमें। तो पानी में फूंक मारने की वजह से वो स्टीम आपको देगा। वो स्टीम आएगी, सीधे नाक से आपको इनहेल करनी है। जब नाक से आप इनहेल करेंगे तो नाक का जो ये एरिया है, ये एरिया एकदम क्लियर हो जाएगा। आपका सर भारी हो रहा होगा तो आपका सर भी हल्का हो जाएगा। अगर आपका नाक बंद होगा तो आपका कफ अगर वहाँ जमा हुआ होगा तो वो कफ भी आपका मेल्ट हो जाएगा और नाक से बाहर आ जाएगा। आपको खांसी जैसे लगेगा और आपको स्पिट करने का मन होगा तो आप स्पिट कर दीजिए। आपको बिल्कुल अच्छा लगेगा दोस्तों ये छोटी छोटी टिप्स करने के बाद। एक्यूप्रेशर पॉइंट इतने कारगर है दोस्तों, जैसे ही आप उसको दबाएंगे, 1 मिनट के लिए दबाना है, 60 सेकेंड्स ऐसे। ये एक्यूप्रेशर पॉइंट है नाक के पास, यहाँ पर आप प्रेस करेंगे 60 टाइम्स। ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट है आँख के एकदम नीचे, जहाँ पर ऐसे खड्डा बना हुआ है और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ दबाना है, ये ऐसे, ठीक है। यहाँ पर 60 टाइम्स दबाना है। दूसरा, ये तीसरा पॉइंट है, यहाँ पर थोड़ा सा खड्डा है और यहाँ पर भी छोटा सा खड्डा है, तो वहाँ पर उस खड्डे में आपको ऐसे 60 टाइम्स दबाना है दोस्तों। आपका सर भारी जो होगा वो एकदम हल्का हो जाएगा, आपकी सर्दी में बहुत आराम मिलेगा। ये दोनों जो आपकी आईब्रोज है, आपकी जो भवें है, उसके बीच में जहाँ पर आईब्रोज आपकी शुरू होती है, यहाँ पर 2 पॉइंट है, उसको भी आपको 60 टाइम्स दबाना है। इसको इस तरह से आपको 60 टाइम्स दबाना है। और आपका सर में अगर बहुत ही भारी जैसे लग रहा है तो यहाँ पर, जहाँ पर आप बिंदी लगाती हैं औरतें, वहीं पर आपको 60 टाइम्स ऐसे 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 ये दबाना है। आपको सारे पॉइंट, जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, वो सारे ही पॉइंट्स आपको 60 टाइम्स दबाने हैं। और दोस्तों, पानी एक ऐसी चीज़ है, ये कुदरत ने दी हुई आपको मेडिसिन है। आप बस उसका महत्व जानिए और आपको कैसे उसको इस्तेमाल करना है वो समझिए। सर्दी जुकाम में आप अगर हर घंटे में 1 गिलास गर्म पानी, गुनगुना पानी अगर आप पीते हैं तो आपके सर्दी जुकाम में बहुत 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 आराम मिलेगा। मुझे उम्मीद है दोस्तों, जो मैंने ये छोटी छोटी टिप्स आपको बताई है, ये आपकी बहुत काम आएगी। आपका अगर कोई सवाल है और कोई सजेशन है तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में आकर आप लिख कर दे सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बनाकर आपको बताऊंगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए,
शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्वस्थ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।